अरे तू तो डरू आई तो थे एकदम से पप्पा। खसी आवा नाखिर सो भाई नहीं दे तो सही सही सो तो बताइए हम सो ही। यार टंगिया बहाया तो एकदम से पौराएगा आओ नहीं दे तो बताइए हम। और कछु आया हम ही कचुआया हम उल्टा हमें परेशान करे आओ सो। चलो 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 कंपाउंडर मेरा आज पता नहीं कहाँ चला गया। चलो इधर बैठो आप। यही हो जाओ करे बाद लेटो। अरे बप्पा अरे यार तू तो परेशान करे हो। माफ कर दो मैडम। अरे पता नहीं कहाँ से तू तो परेशान कहाँ गया। अरे बुढ़ा हमें पता नहीं कहाँ पूछा है। इधर भेजो भाई कोई आप इधर आ जाइए। लाओ कहाँ गए। अरे यार तुमको मानो यार कि खांसी रे साला बवासीर है यार। अरे डॉक्टर साहब हम कहाँ जानिए बहुत हमें परेशान कर रखा है। यही आओ चलो यही आओ। अरे यार उधर चलो यार उधर चलो यार। अरे कहाँ बप्पा परेशान करा माफ कर दे मैडम। सो लेटो आप, सो यार। कैसन मरीज ले आओ। अरे यार तू यार जुआ हुआ ढूंढने आए यार तो इनको लेके जाए। हॉस्पिटल है भाई ये तुम्हारा मुजरा खाना नहीं आया। उधर चलो यार उतरो इनको लेके बंद हुई। कहाँ गए। अरे भाई परेशान कर दिया यार। ये कौन सा पेशेंट है भाई। मैं नहीं जानता डॉक्टर उधर चलो यार उधर चलो। तुम लेके जाओ इसको लेके जाओ। अरे डॉक्टर साहब दवाइयाँ तो इधर लेटो इधर कहाँ गए बप्पा। इधर यार तो यार तुम लेटो यार तुम लेटो माफ कर अरे तो कहाँ रे बार कहाँ गए बप्पा। अरे यार तू अंदर लेके कहाँ जा तुम तो यार इसी के पीछे पड़ा है यार। कहाँ गए बप्पा। अरे यार हमेशा लेके भाग जाता है यार। कहाँ लेके गए हो अरे डॉक्टर साहब उनका मुड़िया पहले से खराब रहा। चलो नीचे अरे चलो। कहाँ रहा था अरे कहाँ है यार कहाँ है। अरे वो चिप्स खिला रहा है यार। खा ले तरी चरबुत को तने कहाँ से नमकीन लाओ थे। कहाँ रहा था पहले बताइए। कहाँ रहा था। अरे यार बप्पा कहाँ उन्हें परेशान कर। अरे तुम इनका पीछे कहाँ पड़े हो यार। नहीं क्या यार हम ऊपर चलो वैसे चल चलो गोलगप्पा खिलाई था तुम्हें। चलो गोलगप्पा खा तू।